दो परिंदे जंगल के एक खामोश गोशे में एक लंबे पुराने दरख्त पर रहते थे। वो काफी अरसे से साथ थे। नर परिंदा मादा परिंदे से बेपनाह मोहब्बत करता था, इतनी कि वो अक्सर खुद को भूल जाता, बस उसे खुश रखने की कोशिश में। वो उसे मीठे से मीठे दाने लाकर देता, सबसे खूबसूरत गीत गाता और ये ख्याल रखता कि वो कभी तन्हा महसूस न करे। लेकिन मादा परिंदा उसकी मोहब्बत पर शक करने लगी थी। वो जालिम नहीं थी, बस गैर महफूज महसूस करती थी। वो सोचती, वो मेरे साथ तो बहुत अच्छा है, लेकिन क्या पता उसका दिल कहीं और हो। वक्त के साथ छोटी छोटी तकरार शुरू हो गई। मुझे लगता है तुम पहले जैसा प्यार नहीं करते, वो कहती, और वो थकी हुई नजरों से जवाब देता, अगर मैं तुमसे मोहब्बत न करता तो रोज तुम्हारे साथ क्यों रहता। फिर एक सर्द दोपहर उसके दिल का शक फट पड़ा। मैं सच जानना चाहती हूं, उसने सख्ती से कहा। कल सूरज निकलने से पहले हम दोनों उस दरख्त के नीचे मिली गे। जो पहले पहुंचा वही सच्चे दिल से ज्यादा मोहब्बत करता है। नर परिंदा रुका, फिर आहिस्ता से मुस्कुराया और कहा, ठीक है, अगर इससे तुम्हें यकीन आएगा तो मुझे मंजूर है। शाम को वो अपने घोंसले में वापस जाकर सो गई, पक्की नीयत के साथ कि सुबह जल्दी उठेगी। मगर वो वहीं रहा, चुपचाप सूरज को पहाड़ों के पीछे गायब होते देखता रहा। वो आहिस्ता से बोला, अगर मैं सो गया और देर से जागा, अगर वो मुझसे पहले आ गई और सोचा कि मैंने परवाह नहीं की, नहीं, मैं सारी रात यहीं रहूंगा ताकि उसके दिल में शक न रहे। हुआ तेज चलने लगी। सर्दी अपनी इंतहा पर थी और बेरहम थी, लेकिन परिंदा न हिला। उसने अपने छोटे से जिस्म को समेट लिया ताकि गर्म रह सके। उसके पर कांपने लगे, ठंड से आंखों में पानी आ गया, मगर दिल मजबूत रहा। सारी रात वो उसके बारे में सोचता रहा। सुबह वो मुझे यहां देखेगी और उसे आखिरकार पता चलेगा कि मैं उसे कितना चाहता हूं। उधर मादा परिंदा भी सो न सकी। वो बार बार सितारों को देखती रही। मैं जल्दी जाऊंगी, उसने खुद से कहा। वो मुझे इंतजार करते देखेगा और समझेगा कि मैं भी उसे कितनी मोहब्बत करती हूं। जैसे ही आसमान हल्का नीला हुआ, वो दरख्त की तरफ उड़ी। दिल धड़क रहा था। उसने इधर और उधर देखा, वो वहां नहीं था। उसकी प्रवाज सुस्त पड़ गई। वो नहीं आया, उसने सोचा। दिल एक लम्हे को बैठ गया। फिर उसने दोबारा देखा और शाख पर बैठ गई। शायद वो मुझसे इतनी मोहब्बत नहीं करता। शायद मैं ठीक कहती थी। आहिस्ता से उसने सरगोशी की, फिर भी मैं तुमसे मोहब्बत करती हूं, चाहे तुम ना आए। मगर कुछ ठीक महसूस नहीं हुआ। कुछ मिनट गुजर गए। धीरे धीरे सूरज की रोशनी जमीन पर फैलने लगी। अचानक उसकी नजर दरख्त के नीचे पड़ी। बर्फ की हल्की सी तह के नीचे कोई छोटी सी चीज दबी हुई थी। वो नीचे उतरी और जैसे ही उसने देखा, उसकी सांस रुक गई। वो वही था। उसका जिस्म दरख्त के नीचे सुकड़ा हुआ, पर साकित, पर जुमे हुए, आंखें हमेशा के लिए बंद। नहीं नहीं, खुदारा नहीं। वो उसकी तरफ दौड़ी, अपने परों से उसे गर्म करने की कोशिश की। आंसू बारिश की तरह बहने लगे। वो जा चुका था, मगर जब वो वहीं बैठी रो रही थी, सुने उसके पास कुछ देखा। एक नन्हा सा फूल की पत्ती, वही जो उसने कभी बिहार में उसे दी थी, और उसके साथ उसका एक पर आहिस्ता से पति के साथ रखा हुआ। लफ्जों में कुछ लिखा तो नहीं था, मगर सब कुछ कह गया था। मैं कभी गया ही नहीं। मैं सारी रात यहां रहा, मोहब्बत साबित करने के लिए नहीं, बल्कि इसलिए कि तुम कभी शक न करो। उसने उसे सीने से लगाया, रोते हुए कहा, बेवकूफ, तुम सारी रात यहीं रहे, सिर्फ ये साबित करने के लिए जो मुझे पहले से जानना चाहिए था। उसकी आवाज सर्द हवा में गूंजी, दर्द, पछतावे और टूटे हुए दिल के साथ। मोहब्बत में हम अक्सर बड़े इशारों, बड़ी दलीलों या ड्रामाई सबूतों की तलाश करते हैं। भूल जाते हैं कि असल मोहब्बत तो खामोश कुर्बानियों में, खामोश मौजूदगी में, उस गर्मी में मिलती है जो लफ्जों के थम जाने के बाद भी साथ रहती है। कभी कभी हम उन लोगों का इम्तिहान लेते हैं जो हमें सबसे ज्यादा चाहते हैं, ये समझे बगैर कि मोहब्बत जीतने की दौड़ नहीं, बल्कि एक रिश्ता है जिसे संभालना होता है। जो दिल सच्ची मोहब्बत करता है, वो शायद हमेशा खुद को बयान न करे, बस वो ठहरता है, सहता है, देता है। लेकिन अगर हम बार बार शक करते रहें
تو ایک دن پیچھے مڑ کر دیکھیں گے اور وہاں صرف ایک یاد باقی ہوگی جہاں کبھی ایک دل رہتا تھا۔ شک سے پہلے یقین کرو، دور دھکیلنے سے پہلے تھام لو، کیونکہ بعض اوقات جب تک ہمیں کسی کی خاموش محبت کا احساس ہوتا ہے تب تک اسے دوبارہ سننا بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔